सबसे पहले मैंने बाइक निकाली, स्टार्ट की और माँ के साथ निकल पड़े कालका की सैर पर। सबसे पहले गौशाला पहुंचे, गायों को चारा खिलाया, गौ माता को नमस्ते की। फिर बाइक में हवा भरवाई। हवा भरवाने के बाद पेट्रोल पंप से पेट्रोल डलवाया। सीधा कालका काली माता मंदिर पहुंचे, दर्शन किए। माता के दर्शन करके मन को बहुत शांति मिली। मंदिर में बहुत अच्छा लगा। माँ काली का आशीर्वाद लिया और भंडारे का आनंद लिया। घर वापसी का समय बाय बाय।